निःशुल्क सांस, दमा, खांसी, अस्थमा शिविर की दूसरी खुराक के आयोजन में करीब 2500 मरीजों ने दवा ग्रहण की। स्वामी थाला दरबार बड़ौदा एवं सागर सिंधी समाज द्वारा अस्थमा, दमा, श्वास, खांसी एवं फेफड़ों से संबंधित पीड़ितों के लिए निःशुल्क शिविर का आयोजन कई वर्षों से सफलतापूर्वक किया जाता है। इस वर्ष की दूसरी खुराक का आयोजन दिनांक 8 नवंबर 2022 दिन मंगलवार को आयोजित किया गया था, जिसमें करीब 2500 मरीजों ने दवा को ग्रहण किया।